हाय फ्रेंड्स, आज तो जेसी का नया अडाप्टर रिलीज हो गया। जेसी का फेस ID करने के लिए इस मंथ की जरूरत अभी नहीं है और सो मोस्टपेट है ना, वो भी शूट करने की जरूरत नहीं है। अभी हमारा काम थोड़ा इजी हो गया। अभी जेसी का ये वाला नया अडाप्टर है ना, इसमें देखो iPhone X2 14 Pro Max का ऑप्शन है इसके अंदर। अभी ये वाला ऑप्शन है ना, जेसी V1 SE और V1 S Pro, ये दोनों मशीन में अभी सपोर्ट है, ये वाला काम करने के लिए सपोर्ट है। अभी हमको है ना ये ऑप्शन करके आपको डिस्कस करता है।